दोस्तों आज हम बना रहे हैं चोको पाई। इसके लिए बनाने के लिए हमें चाहिए कुछ बिस्किट। आप कोई भी तरह के बिस्किट ले सकते हैं। और ये 2 चम्मच मिल्क पाउडर है, थोड़ा सा मिल्क है और चॉकलेट है। चॉकलेट को हम मेल्ट करेंगे। आप चाहें तो डबल बॉयलर पे भी कर सकते हैं और चाहें तो ओवन या माइक्रोवेव में भी रख सकते हैं। मैं तो ओवन में गर्म करके मेल्ट कर देंगे। जब तक हमारी चॉकलेट मेल्ट हो रही तब तक हम अपने बिस्किट को तैयार कर लेते हैं। इसमें हम थोड़ा सा मिल्क पाउडर डालेंगे इसमें और इसे मिक्स करेंगे इस तरीके से। ज़्यादा गीला नहीं रखना है, हमें थोड़ी सी रखना है। हाँ, 2 टाइप का बन जाएगा, थोड़ा लेते हैं और इसको हम बिस्किट के ऊपर फिल करेंगे। इस तरीके से लेंगे बिस्किट और उठा के इस तरीके से हम ऊपर फिल कर देंगे। और इस तरीके से हम सारे बिस्कुट को फिल कर लेंगे और इसके ऊपर इस तरीके से लगा देंगे और इसे हम थोड़ी देर के लिए फ्रिज में जमने के लिए छोड़ देंगे। इसी तरीके से हम सारे अपने बिस्कुट को तैयार कर लेंगे। इनको हमने इसमें अच्छे से फिल कर लिया। अब हम इसको फ्रिज में रख देंगे 5 से 10 मिनट के लिए ताकि अच्छे से सेट हो जाए। हमारी चॉकलेट मेल्ट हो चुकी है और हमारे बिस्किट भी रेडी हैं। अब हम इसके अंदर इसे डिप करेंगे इस तरीके से कोट करके चारों तरफ से अच्छे से इसे निकाल लेंगे और इसे हम फिर से जमने के लिए फ्रिज में रख देंगे 5 मिनट के लिए। हमारी चॉको पाई तैयार हो गई। अब आप चाहें तो इस पर थोड़ी शुगर बॉल डाल दीजिए इस तरीके से और यहाँ से आप इससे थोड़ी सी गार्निशिंग के लिए व्हाइट चॉकलेट यूज कर सकते हैं इस तरीके से। और ये आपके बच्चों को बहुत पसंद आएगी। और आप जब भी मन करे आपका मीठा खाने का तो आप इसे बनाइए, आप भी खाइए, बच्चों को भी खिलाइए। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।